ये है टिटोनी बर्ड। अगर ये बर्ड आपको कहीं दिख जाए तो भी इसे छूने की गलती मत करना, क्योंकि जैसे ही आप इसे छूते हो तो ये मासूम सी दिखने वाली चिड़िया तुरंत ही अपना दम तोड़ देती है। तो आइए जानते हैं कि आखिर ऐसा होता क्यों है। देखिए, ये जो टिटोनी बर्ड होती है ये बाकी पक्षियों के मुकाबले ज्यादा डरपोक किस्म की होती है। तो जैसे ही हम इस बर्ड को छूते हैं तो ये बर्ड बाकी बर्ड्स के मुकाबले ज्यादा डर जाती है कि हम इसके साथ क्या करेंगे, जिसके चलते इस चिड़िया के हार्ट एंड अदर इम्पोर्टेंट ऑर्गन काम करना बंद कर देते हैं, जिसके कारण इस चिड़िया की हार्ट फेलियर के चलते डेथ हो जाती है। और वैसे भी हमें किसी भी बर्ड्स को छूना या पकड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि सभी बर्ड्स को आजाद रहना पसंद होता है। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो डू सब्सक्राइब टू विकी टॉक।